शैली आर्या। संभाजी ब्रिगेड चित्रपट अघाड़ी ने 2020 में रिलीज हुई फिल्म क्लास ऑफ 83 के खिलाफ आवाज उठाई। ओटीटी प्लेटफॉर्म नेटफ्लिक्स पर रिलीज हुई इस फिल्म में अश्लील दृश्य के खिलाफ जुबैर खान ने 2020 में निर्मल नगर थाने में शिकायत दर्ज कराई थी। इस फिल्म में कई लोगों के बीच बातचीत में बहुत सारे यौन संदर्भ है। संभाजी ब्रिगेड चित्रपट अघाड़ी के अनुसार फिल्म में पुलिस की वर्दी में ऐसे दृश्य है जो मुंबई पुलिस की छवि खराब कर रही है। ऐसे ही खबरों के लिए जुड़े रहे हमारे साथ।